100 एकड़ की जमीन है मेरे मामा की। समझ में आया तेरे को? गांव के सरपंच है मेरे मामा जी। फनी भांजा 100 एकड़ की जमीन है मेरे मामा की। गांव के सरपंच है मेरे नाना जी। फॉर्च्यूनर ऑडी रेंजर रोवर गाड़ियों की लाइन है घर में ओवर। फिल्म के हीरो आउट हो जाएंगे, एंट्री मारे मामा तो घायल हो जाएंगे। भांजा प्यार वाली फीलिंग्स का ना।